हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू टैड मैथ्स। हम हिंदी में व्यंजन पढ़ना और पहचानना सीख रहे हैं। तो देखते हैं क हमने क्या क्या किया। हमने यहाँ से यहाँ तक कर चुके हैं। लेट्स सी एंड लेट्स जस्ट क्विकली रिकैप। हमने किया है क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ी, और ये है अंगा से कोई भी शब्द शुरू नहीं होता। फिर ये च वर्ग है, इसमें च से चम्मच, छ मतलब छ से जैसे छाता, छ से छतरी, ज से जग, ज से जहाज, झ से झंडा, झंडा, झ से झरना, और ये है य से भी कोई शब्द शुरू नहीं होता। फिर ये है ट से टमाटर, ट से टमटम, ये ठ से ठठेरा, ड से डमरू, ढ से ढक्कन, और ये है अणा से कोई शब्द शुरू नहीं होता। फिर त से तरबूज, थ से थर्मस, ये है द से दिल, द से दूध, द से दवात, ध से धन, न से नल, प से पतंग, ये है फ साउंड है फ से क्या हो सकता है, फ से फल, ये है ब से बकरी, भ से भालू, ये है म से मछली, ये य से यज्ञ, र से रस्सी, ल से लाल रंग व से वक, श से शलजम, ये है श से षटकोण, स से सपेरा, ह इसकी साउंड है ह से हल। तो क से लेके ह तक हम ऑलरेडी काट चुके हैं। आज हम उसके आगे करेंगे। ये है क्ष और ये है त्र, ये दोनों करेंगे, और ये दोनों संयुक्त व्यंजन में गिने जाते हैं। व्यंजन कितने होते हैं? क से लेके ह तक तो व्यंजन हो गए, जो कि 33 हिंदी में 33 वरना 33 व्यंजन होते हैं, परंतु ये भी इसी में काउंट होते हैं, और इनको हम कहते हैं संयुक्त व्यंजन, क्योंकि ये दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं, जो कि हम बड़ी क्लासेस में सीखेंगे। अभी हम सिर्फ इसका पहचानना है हमें, और इसकी साउंड हमें सीखनी है। तो अब हम सीखने वाले क्ष और त्र। ओके, सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। ये रहा, ये है क्ष। क्या साउंड है? क्ष। क की भी आ रही है, क्ष, श की भी आ रही, क्ष। तो ये होता है क्ष, और इससे होता है क्ष क्षत्रिय, क्षमा। कक्षा में भी पीछे आता है ना, कक्षा, वो। फिर ये है त्र, त और र दोनों की साउंड आ रही, त्र, इसीलिए तो संयुक्त व्यंजन है, दो व्यंजनों की साउंड आ रही ना, त और र की, तो बना त्र। दिस इज त्र से क्या हो सकता है? त्र से त्रिशूल, और त्र से त्रिभुज। ठीक है, तो अब आप सारे व्यंजन शुरू से लेके यहाँ तक त्र तक प्रैक्टिस करो, और नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी संयुक्त व्यंजन भी कंप्लीट करेंगे। ओके, टिल देन टेक केयर, बाय बाय।